Hello students, this is Archana Chauhan. Welcome to my channel Target Study Point. Today we will discuss chapter number 5, continuity and differentiability solutions. So let's start question number 1. Question is find dy over dx in the following. Question 1, 2x plus dy equals to sin x. ठीक है, तो ऐसे functions में क्या करते हैं? Differentiating both sides with respect to x. ठीक है, दोनों तरफ x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने पर, सो d ओवर dx ऑफ x प्लस 3 d ओवर dx ऑफ y इक्वल्स टू d ओवर dx ऑफ साइन x. ठीक है, सो डिफ्रेंशिएशन ऑफ x इज 1 एंड डिफ्रेंशिएशन ऑफ y इज dy ओवर dx equals to differentiation of sin x is cos x. And यहां से आप dy over dx की वैल्यू निकाल लीजिए, तो ये बन जाएगा dy over dx equals to cos x minus 2 upon 3. Now check for question number 2. It is 2x plus 3y equals to sin y. So differentiating with respect to x. ठीक है, आप दोनों साइड का डिफ्रेंसिएशन बोथ साइड्स कर लीजिए, डिफ्रेंसिएशन बोथ साइड्स विद रिस्पेक्ट टू x. सो इट इज 2 d ओवर dx ऑफ x प्लस 3 d ओवर dx ऑफ y इक्वल्स टू d ओवर dx ऑफ साइन y. क्लियर, नाउ डिफ्रेंसिएशन ऑफ x is 1 and differentiation of y will be dy over dx. From here we will get sin y ka differentiation kya hota hai? Cos y. Lekin y ka hum fir se differentiation karenge. Theek hai? So it will be dy over dx. Ab jo dy over dx wali terms hum ko ek saath hum rakh sakte hain. Theek hai? So ye ho jayega cos y dy over dx minus 3 dy over dx equals to 2. From here we will get, take dy over dx common, so cos y minus 3. यहां से चेक कर सकते हैं dy over dx को हमने common कर लिया है, तो अंदर क्या बचेगा? Cos y minus 3 dy over dx equals to 2. So dy over dx equals to 2 upon cos y minus 3. So this is the required solution for question number 2. Now let's check for question number 3. It is ax plus by square equals to cos y. So differentiating both sides with respect to x. ठीक है, दोनों तरफ का डिफरेंशिएशन करने पर, सो a d ओवर dx ऑफ x, a इज कांस्टेंट, दैट्स व्हाई वी आर पुटिंग इट आउटसाइड ऑफ dy ओवर dx, प्लस b, b इज आल्सो कांस्टेंट, सो dy ओवर dx ऑफ y स्क्वायर एंड dy ओवर dx ऑफ cos y. A d over dx of x is 1 and d over dx of y squared, so it will be 2y, and jab y ka hoga differentiation it will be dy over dx, and cos y ka differentiation hota hai minus ka sin y, and jab y ka hum differentiation karenge so it will be dy over dx. From here just arrange the terms, so ye ho jayega 2 b by dy over dx plus sin y dy over dx equals to minus a. Okay, so dy over dx aap common kariye, so 2 by plus sin
y dy over dx equals to minus a. So यहां से आपको dy over dx की वैल्यू मिल जाएगी minus a upon 2by plus sin y. So this is required solution for this differential. This is the equation. Okay. So let's check for question number 4. Now students, check for question number 4. It is xy plus y square equals to 10x plus y. So differentiating both sides. Differentiating both sides with respect to x. ठीक है, so ये बन जाएगा d over dx of xy plus d over dx of y square d over dx of 10x and d over dx of y. So यहां पर हम differentiation product rule यहां पर apply करेंगे. So this is first, let's suppose it is second. So first ऐसे ही second का differentiation and second ऐसे ही first का differentiation. So first का differentiation क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा. Now differentiation of y square it will be 2y and जब y का हम differentiation करेंगे it will be dy over dx and differentiation of 10x is 6 square x and dy over dx. So अब जितना भी dy over dx है उसको एक साइड में अरेंज कर लेते हैं, कॉमन कर लेते हैं, तो ये बनेगा x plus 2y minus 1 dy over dx and equals to ये y ट्रांसपोज हो जाएगा RHS में, so sec square x minus y. So from here we can get the value of dy over dx. It will be sec square x minus y upon x plus 2y minus 1. Now check for question number 5. It is x square plus xy plus y square equals to 100. So again differentiating both sides with respect to x. Okay, so differentiation of x square, differentiation of xy and differentiation of y square equals to differentiation of 100. Okay, so it will be 2x and again here we will apply product rule. So first is the second ka differentiation. Let's suppose it is first and it is second, and second is the first ka differentiation. So differentiation of x is 1. Now differentiation of y square will be 2y and jab y ka hum differentiation karenge it will be dy over dx and constant ka differentiation hamesha kya hota hai, 0 ho jata hai. Take common dy over dx, so it will be 2x plus y plus x plus 2y dy over dx equals to 0. देखो यहां से और यहां से दोनों से हमने dy over dx कॉमन कर लिया है, तो यहां से हमें मिलेगा x और यहां से मिलेगा 2y. Now find dy over dx. dy over dx ये ट्रांसपोज होकर इधर जाएगा, so it will be 2x plus y and ये मल्टीप्लिकेशन में है तो डिवीजन में जाएगा, so x plus 2y. This is the required solution. Now let's check for question number 6. It was question number 5. Now students, check for question number 6. It is x cube plus x square y plus xy square plus y cube equals to 81. So differentiating with respect to x, differentiating both sides with respect to x. Okay, so differentiation of x cube dy over dx of x square y plus differentiation of xy square differentiation of y cube equals to differentiation of 81.
1, ठीक है. सो इसका डिफरेंशिएशन 3x स्क्वायर एंड हियर यू हैव टू अप्लाई प्रोडक्ट रूल. सो फर्स्ट ऐसे ही सेकेंड का डिफरेंशिएशन प्लस सेकेंड एज इट इज फर्स्ट का डिफरेंशिएशन प्लस अगेन यू हैव टू अप्लाई प्रोडक्ट रूल. सो इट विल बी फर्स्ट एज इट इज डिफरेंशिएशन ऑफ सेकेंड. सो इट विल बी 2y/dy/dx एंड सेकेंड एज इट इज फर्स्ट का डिफरेंशिएशन प्लस 3y² एंड dy/dx एंड इट विल बी 0. नाउ dy/dx वाली जितनी टर्म्स उनको एक साथ रखिए एंड जो विदाउट डिफरेंशिएटिंग विदाउट dy/dx वाली टर्म्स है उनको एक साथ रखना है. तो इट इज 3x² 2yx ओके एंड y², ठीक है. नाउ dy/dx एक है x² एंड 2xy एंड इट इज 3y² एंड बन जाएगा ये dy/dx इक्वल्स टू 0. तो यहां से dy/dx की वैल्यू आ जाएगी dy/dx इक्वल्स टू माइनस 3x² प्लस 2xy प्लस y² अपॉन ये जो इसके साथ में या मल्टीप्लीकेशन में है ये पूरी टर्म x² प्लस 2xy प्लस 3y² ओके. सो नाउ डिफरेंशिएशन ऑफ साइन स्क्वायर y विल बी 2 साइन y एंड जब साइन y का डिफरेंशिएशन होगा इट विल बी कॉस y एंड y का डिफरेंशिएशन dy/dx एंड डिफरेंशिएशन ऑफ कॉस xy इट विल बी माइनस साइन xy एंड xy का जब हम डिफरेंशिएशन करेंगे उसमें हम फर्स्ट सेकेंड अप्लाई कर देंगे. सो फर्स्ट ऐसे ही एज इट इज सेकेंड का डिफरेंशिएशन प्लस सेकेंड एज इट इज फर्स्ट का डिफरेंशिएशन एंड डिफरेंशिएशन ऑफ अ कॉन्स्टेंट इज 0. फ्रॉम हियर वी कैन गेट 2 साइन y कॉस y dy/dx माइनस x साइन xy dy/dx माइनस y साइन xy इक्वल्स टू 0, ठीक है. टेक dy/dx कॉमन. सो यहां से हमें मिल जाएगा इसको हम लिख सकते हैं साइन 2y, ठीक है. सो dy/dx जब आप कॉमन करेंगे, ठीक है, तो यहां से आपको मिलेगा साइन 2y माइनस x साइन xy एंड dy/dx एंड ये चला जाएगा राइट हैंड साइड में तो y साइन xy. यहां से dy/dx की वैल्यू मिल जाएगी dy/dx इक्वल्स टू हो जाएगा y साइन xy अपॉन साइन 2y माइनस x साइन xy, ओके. इट इज साइन स्क्वायर x प्लस कॉस स्क्वायर y इक्वल्स टू 1 डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू x, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू x इट विल बी डिफरेंशिएशन ऑफ साइन स्क्वायर x प्लस डिफरेंशिएशन ऑफ कॉस स्क्वायर y इक्वल्स टू डिफरेंशिएशन ऑफ 1. ये हो जाएगा 2 साइन x साइन x का डिफरेंशिएशन कॉस x एंड ये हो जाएगा 2 कॉस y एंड कॉस y का डिफरेंशिएशन माइनस साइन y एंड y का जब डिफरेंशिएशन होगा इट विल बी dy/dx एंड कॉन्स्टेंट का डिफरेंशिएशन 0. सो फ्रॉम हियर वी कैन गेट 2 साइन x कॉस x. ये फॉर्मूला होते हैं साइन 2x का. ऐसे ही यहाँ ये माइनस साइन प्लस माइनस माइनस हो जाएगा एंड 2 कॉस y साइन y, है ना. तो ये भी क्या फॉर्मूला बनेगा साइन 2y का. सो फ्रॉम हियर वी विल गेट dy/dx इक्वल्स टू 0. नाउ dy/dx इक्वल्स टू ये साइन tx उधर जाकर कैसा होएगा माइनस का,
एंड यहाँ पर एक माइनस ऑलरेडी हमारे पास है, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा. सो डीवाई बाई डी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, साइन टू एक्स अपॉन साइन टू वाई. ठीक है. नाउ चेकफुल क्वेश्चन नंबर 9. इट इज y इक्वल्स टू साइन इनवर्स 2x अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर. ऐसे फंक्शन में जनरली हम सब्सटीट्यूशन करते हैं. ठीक है. सो लेट x इक्वल्स टू tan थीटा. x को हमने क्या सपोज कर लिया, tan थीटा सपोज कर लिया. ठीक है. सो यहां से y इक्वल्स टू साइन इनवर्स 2 tan थीटा अपॉन 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा मिल जाएगा. ठीक है. अब ये किसका फॉर्मूला होता है, ये होता है साइन टू थीटा का. ठीक है. सो यहां से हमें मिलेगा y इक्वल्स टू साइन इनवर्स साइन टू थीटा. ठीक है. और चैप्टर 2 में हमने ये स्टडी किया था ट्रिग्नोमेट्रिक इनवर्स फंक्शन, वैल्यू ऑफ साइन इनवर्स साइन की वैल्यू क्या हो जाती है, 2 थीटा हो जाती है. ठीक है. तो यहां से हमें क्या मिलेगा, y इक्वल्स टू 2 थीटा. अब थीटा की वैल्यू आप यहां से फाइंड कर सकते हो. ठीक है. तो थीटा यहाँ क्या हो जाएगा, tan इनवर्स x. ठीक. तो आप यहां रख सकते हो y इक्वल्स टू 2 tan इनवर्स x. नाउ डिफ्रेंशिएट बोथ साइड्स. नाउ डिफ्रेंशिएट बोथ साइड्स विद रिस्पेक्ट टू x. ठीक है. सो जब y को डिफरेंशिएट करेंगे देन वी विल गेट dy ओवर dx. ठीक है. एंड ट्वाइस ऑफ t ओवर dx ऑफ tan इनवर्स x. सो इट इज dy ओवर dx इक्वल्स टू 2. tan इनवर्स x का डिफरेंशिएशन 1 अपॉन 1 प्लस x स्क्वायर. सो dy ओवर dx इक्वल्स टू 2 अपॉन 1 प्लस x स्क्वायर. So this is required. And take full question number 10. It is y equals to 10 inverse 3x minus x cube upon 1 minus 3x square. ठीक है. और x की वैल्यू यहाँ पर दी हुई है. ठीक है. और कभी भी इस वैल्यू को ये मत सोचिएगा कि ये मीनिंगलेस होती है. ठीक है. ये आपको दिया हुआ है कि x किस किस के बीच में लाए करता है. ठीक है. चलिए. नाउ आपको यहाँ देखने से समझ आ रहा होगा कि यहाँ पर हमें क्या लेट करना चाहिए, किस का ये फॉर्मूला बन रहा है. ठीक है. तो लेट सपोज x इक्वल्स टू tan थीटा. ठीक है. लेट कर लेते हैं x की वैल्यू tan थीटा. देन वी विल गेट y इक्वल्स टू tan इनवर्स 3 tan थीटा माइनस 10 क्यूब थीटा अपॉन 1 माइनस 3 tan स्क्वायर थीटा. ठीक है. अब ये किसका फॉर्मूला बन रहा है, tan 3 थीटा का. ठीक है. तो हम यहां पर लिख सकते हैं tan इनवर्स tan 3 थीटा. ठीक है. एज वी नो tan इनवर्स tan 3 थीटा विल बी 3 थीटा ओनली. सो y इक्वल्स टू 3 थीटा एंड थीटा की वैल्यू आप यहां से फाइंड कर लेंगे. सो थीटा आ जाएगा tan इनवर्स x. ठीक है. तो आप रख दीजिए y इक्वल्स टू 3 tan इनवर्स x. नाउ डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड्स विद रिस्पेक्ट टू x. ठीक है. सो ये बन जाएगा dy ओवर dx इक्वल्स टू 3. डिफ्रेंशिएशन ऑफ tan इनवर्स x विल बी 1 अपॉन 1 प्लस x स्क्वायर. सो दिस इज रिक्वायर्ड सॉल्यूशन फॉर क्वेश्चन नंबर 10. y इक्वल्स टू cos इनवर्स 1 माइनस x स्क्वायर अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर. ठीक है. यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री बहुत काम आने वाली है, तो ट्रिग्नोमेट्री के मैक्सिमम फॉर्मूलाज आपको लर्न होने चाहिए. ठीक है. क्योंकि देखने से ही समझ आ जाता है कि ये किसका फॉर्मूला बन रहा होगा. ठीक है. सो लेट एक्स इक्वल्स टू टैन थीटा. सो अगेन वी विल गेट वाई इक्वल्स टू कॉस इनवर्स एक्स 1 माइनस टैन स्क्वायर थीटा अपॉन 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा. ठीक है. सो ये फॉर्मूला होगा cos 2 थीटा का. ठीक है. एंड एज वी नो cos इनवर्स cos 2 थीटा का मीन मतलब क्या होगा, 2 थीटा. एंड वैल्यू ऑफ थीटा वी कैन फाइंड फ्रॉम हियर. सो थीटा इक्वल्स टू tan इनवर्स
x. So from here we will get 2 tan inverse x. Now differentiating both sides with respect to x, we will get dy over dx equals to 2 upon 1 plus x square. ठीक है, 2 upon 1 plus x square. Y equals to sin inverse 1 minus x square upon 1 plus x square. ठीक है, and let x equals to tan theta. ठीक है, so हमें मिलेगा y equals to sin inverse 1 minus tan square theta upon 1 plus tan square theta. ठीक है, अभी लास्ट क्वेश्चन में भी हमने देखा था कि किसका फॉर्मूला बन रहा था, ये फॉर्मूला था cos 2 theta का. ठीक है, बट मेरे पास यहाँ पर क्या है, साइन है, तो क्या होगा, इसको चेंज करना होगा. ठीक है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं साइन 90 माइनस थीटा, मीन्स पाई बाई 2 माइनस 2 थीटा. साइन 90 माइनस 2 थीटा क्या हो जाएगा, कॉस 2 थीटा. सो वाई इक्वल्स टू साइन इनवर्स साइन, एंगल क्या जाता है, एंगल वापस आ जाता है पाई बाई 2 माइनस 2 थीटा. और यहां से फिर से हम क्या करेंगे, थीटा की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, इट इज टैन इनवर्स एक्स. So we will write here y equals to pi by 2 minus 2 tan inverse x. Now differentiate both sides with respect to x. ठीक है, so क्या बनेगा, यहां से dy over dx. ठीक है, यहां से मिलेगा dy over dx and pi by 2 का differentiation क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा. ठीक है, कांस्टेंट है ये. एंड माइनस टू और टेन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन वन अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर. ठीक है, तो ये बनेगा डी वाई ओवर डी एक्स इक्वल्स टू माइनस टू अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर. ठीक है, नाउ दिस इज रिक्वायर्ड सॉल्यूशन फॉर क्वेश्चन नंबर 12. Now check for question number 13. Y equals to cos inverse 2x upon 1 plus x square, where x lies between minus 1 and 1. So again it's a formula of sin 2 theta formula. इसको देखते ही आपको समझ आना चाहिए कि हमें यहाँ पर क्या रखना है और ये किस trigonometric function का formula बन रहा है. ठीक है, so let x equals to tan theta. So ये बनेगा y equals to cos inverse 2 tan theta upon 1 plus tan square theta. ठीक है, so y equals to क्या बन गया ये, sin 2 theta. ठीक है, so again we know कि अगर हमें यहां से वैल्यू चाहिए 2 theta की, तो हमें इसको cos में कन्वर्ट करना होगा. और cos में कन्वर्ट करने के लिए एक ही टेक्निक हमारे पास है कि हम इसको कर सकते हैं पाई बाई 2 माइनस 2 थीटा, क्योंकि cos 90 माइनस 2 थीटा क्या होता है, साइन 2 थीटा होता है. ठीक है, सो यहां से हमें मिलेगा पाई बाई 2 माइनस 2 थीटा. और फिर से हमने क्या करना है कि जो थीटा है इसकी वैल्यू हम यहां से फाइंड करेंगे, तो थीटा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, टैन इनवर्स एक्स. सो वी विल गेट फ्रॉम हियर 2 टैन इनवर्स एक्स. नाउ डिफरेंशिएटिंग both sides with respect to x. ठीक है, so we will get dy over dx equals to pi by 2 का differentiation 0 हो जाएगा because it's a constant term here and minus 2 and tan inverse 1 upon 1 plus x square. So dy over dx equals to minus 2 upon 1 plus x square. ठीक है, now let's go for question number 14. Check for question number 14. It is y equals to sin inverse 2x and square root 1 minus x square. So what we should let it think, it is x equals to sin theta. ठीक है,
x इक्वल टू साइन थीटा हम इसमें लैड करेंगे, ठीक है। तो इससे क्या फॉर्मूला बनेगा चेक करते हैं, y इक्वल टू साइन इनवर्स टू साइन थीटा स्क्वायर रूट वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। सो y इक्वल टू साइन इनवर्स टू साइन थीटा, देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये स्क्वायर रूट पे वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो ये क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। ये वाले फॉर्मूले से साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल्स टू वन, ओके, एंड कॉस स्क्वायर थीटा इक्वल्स टू वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। और जब हम इसका स्क्वायर रूट लेंगे कॉस स्क्वायर थीटा का, तो ये बाहर आके क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, क्लियर। तो यहां से मैं डायरेक्टली क्या लिख सकती हूँ, कॉस थीटा, ठीक। अब ये फॉर्मूले को देखो, टू साइन थीटा कॉस थीटा क्या बन जाएगा, साइन टू थीटा। सो वी गेट साइन इनवर्स साइन टू थीटा, ठीक है। नाउ साइन इनवर्स साइन टू थीटा मीन्स टू थीटा, ठीक है। और वाई इक्वल्स टू टू, अगेन वी विल गेट फ्रॉम हियर थीटा इक्वल्स टू टैन सॉरी साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। तो यहां से हमें मिलेगा y इक्वल्स टू टू साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। नाउ डिफरेंशिएट बोथ साइड्स विद रिस्पेक्ट टू x, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये dy ओवर dx इक्वल्स टू डिफरेंशिएशन ऑफ साइन इनवर्स एक्स इज वन अपॉन स्क्वायर रूट वन माइनस सो अब लेट्स थिंक कि क्या हम x की जगह में रखें जिससे कि ये कुछ रिड्यूस होके समथिंग लाइक sec थीटा या समथिंग कुछ ऐसे करके आ जाए। तो देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, वन अपॉइंट टू एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो अगर मैं x की जगह cos थीटा रख दूं, ठीक है, तो क्या बनेगा, ये टू cos स्क्वायर थीटा माइनस वन, और टू cos स्क्वायर थीटा माइनस वन क्या होता है, cos टू थीटा, ठीक है। तो ये बन जाएगा वन अपॉन cos टू थीटा, ठीक है। लेट्स सेक नाउ लैट x इक्वल्स टू cos थीटा, ठीक है। सो ये बनेगा y इक्वल्स टू sec इनवर्स वन अपॉन टू cos स्क्वायर थीटा माइनस वन, एंड इट इज अ फॉर्मूला ऑफ वन अपॉन cos टू थीटा, ठीक है, एंड sec इनवर्स। और वन अपॉन cos टू थीटा क्या हो जाएगा, sec टू थीटा, ठीक है। और y इक्वल्स टू sec इनवर्स sec टू थीटा क्या रह जाएगा, टू थीटा, ठीक है। एंड y इक्वल्स टू टू, थीटा की यहां से आप वैल्यू फाइंड करेंगे, ये हो जाएगा cos इनवर्स x, डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड्स विद रिस्पेक्ट टू x, वी विल गेट dy ओवर dx इक्वल्स टू टू, एंड cos इनवर्स x का डिफ्रेंशिएशन होता है माइनस वन अपॉन स्क्वायर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर। सो वी विल गेट फ्रॉम हियर डीवाई ओवर डीएक्स इक्वल्स टू माइनस टू अपॉन वन माइनस एक्स स्क्वायर। सो दिस इज रिक्वायर्ड सॉल्यूशन फॉर क्वेश्चन नंबर 50।